ये वॉइस ओवर। हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए था मीरा पे। दादी ठीक कह रही थी, हमें शांति से सब सुलझाना चाहिए था। एक तो मीरा परेशान थी, उल्टा हमने उसे और परेशान कर दिया। ये हमने सही नहीं किया। स्लाइटली धीरे धीरे शिंगा बदलना पसंद करना चाहिए। आपके उपसार पर खाली आके लगाइए ताकि सर में मत जाओ।